सत श्री अकाल। मैं आपका दोस्त राइडर पंकज। जैसे कि कल की वीडियो में आपको मैंने दिखाया कि हम विक्रम भाई साहब के घर पर रुके हुए थे, विक्रम जी शिंदे परभनी के अंदर। काफ़ी दिनों बाद जैसे घर का माहौल मिला तो काफ़ी अच्छी नींद आई। तो अभी तकरीबन 8:30-9 बज चुके हैं, उठे अभी तो जिम्मी आया। भाई साहब का पालतू जानवर बड़ा ही प्यारा है, ये आके साथ में खेल रहा है, मेरे को भी खिलाओ और बाहर जाने को देख रहा है। काफ़ी अच्छा रहा। कल हम जैसे आने के बाद यहाँ पे नहाए, स्नान किया और उसके बाद में हम निकले भाई साहब के दोस्त के घर पे। वहाँ पे हमने खाना खाया और शाम को एक बहुत शानदार प्रोग्राम रहा। अगर मुझे वीडियो मिल पाती है तो मैं वीडियो इसमें ज़रूर एडिट करूँगा। वो तो पार्क में प्रोग्राम किया, उसके बाद में MP साहब से इन्होंने मिलवाया। तो भाई साहब की तबीयत ख़राब होने के कारण नहीं जा पाए। तो कल का दिन शानदार। आज हम साइकिल सर्विस करेंगे, करवाएंगे भाई साहब से। इनके पास टेक्नीशियन है। और वजह की बात ये रही कि जो बठिंडा में हमारे दोस्त है अशोक, उन्हीं के फ्रेंड है यहाँ पे। तो यार जानकार जब मिल जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। और बाकी प्यार तो यहाँ पे हद से ज़्यादा मिला। काफ़ी जैसे शरीर को रेस्ट मिला और ऐसा नहीं लगा भी मैं कहीं बाहर हूँ। घर जैसा माहौल, घर का खाना। तो अभी हम तकरीबन 11 से 11:30 बजे रवाना होंगे शॉप के ऊपर। तो अभी हम थे घर पे और का माहौल ये देख सकते हो जहाँ पे मैं रुका हूँ। ऐसा भी अभी सो रहे हैं, मैं भी सो रहा था। उठा 5 बजे फ्रेश हो, उसके बाद में फिर वापस हो गया। तकरीबन आधा घंटा तो जगह रहा। उसके बाद में सोचा यार क्या करेंगे अकेले, वापस हो गया। यार एक क्या होता है, रिलैक्स फील होता है घर जब मिल जाता है ना, क्या ही बताएं आपको। तो भी थोड़ा रेस्ट करते हैं, उसके बाद निकलते हैं। आपसे बैग बनाने आएंगे भैया। हेलो दोस्तों, हमारी सर्विस साइकिल हो चुकी है और कुछ पार्ट्स उसमें ऐड भी किए हैं। जैसे कि मोहम्मद भाई है, एक तो शानदार और सर्विस कर दी। तो दूसरे इसमें पार्ट्स ऐड किए हैं। आगे बोतल स्टैंड लगाए हैं सस्पेंशन में। तो यार मज़ा आ गया, क्योंकि 2 से 3 लीटर पानी हम आगे कैरी कर सकते हैं अभी साथ में। और कुछ साइकिल का बैलेंस भी बढ़ेगा। और एक हैंडल बार का जो बैग है वो बनाया, सॉरी उसमें लगाया। काफ़ी अच्छा रहा। तो ये रहे सामने मोहम्मद भाई। अभी नाइट है तो थोड़ा बाकी सर्विस करते हैं, आपको दिखा दिया। अभी साइकिलें तैयार करते स्टॉक है नया। और ये सामने भी राइडर भाई है। और शॉप तो आपको पहले दिखाई दी थी। और जो मटेरियल लगाया साइकिल के अंदर वो आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा मैं, या जैसे रास्ते के अंदर होंगे हम सब मैं आपको दिखाऊंगा। तो दिन का समय रहेगा तो और भी शानदार आपको दिखा पाऊँगा, साथ में पता लगेगा आपको किस तरीके से अपने उसमें ये लगा सकते हैं। और ये मोहम्मद भाई की हेल्प करते हैं भैया। इधर टूल घर लगा रखा है, इधर साइकिल का शॉप आया हुआ है। ये भी साइकिल रेडी कर रहे हैं।